माल कितना? 2000 टन। टन का कितना? 1 टन का 2.5 करोड़। मजाक कर रहा पुष्पा? पुष्पा धंधे में मजाक नहीं करता। पुष्पा से धंधा बहुत मजा आता है। 2000 टन, 5000 करोड़ दिया। मेरे को चाहिए 4900। 100 करोड़ कम बोल रहा है पुष्पा। माल पूरा नहीं है क्या? बचे हुए 100 करोड़ का